गुड मॉर्निंग दोस्तों। अगर आप किसी इंसान की हेल्प करते हो तो कहीं ना कहीं आपका एक्सपेक्टेशन रहता है कि हाँ ठीक है, वो एक्सपेक्टेशन ही हमारा दुख का कारण है। अगर आप किसी एनिमल को या बर्ड्स को हेल्प करते हो तो उसमें हमारा कोई एक्सपेक्टेशन नहीं रहता है। ठीक है, बिना स्वार्थ के हम लोग हेल्प करते हैं, खाना खिलाते हैं, तो ये करना अच्छी बात है। ठीक है, और उनका भी हमारे ऊपर कोई मतलब एक्सपेक्टेशन नहीं रहता है। ठीक है, इसीलिए हमेशा एनिमल और बर्ड्स को खाना दो ताकि उनसे आप सिर्फ दुआ ही ले सकते हो। ठीक है, थैंक यू।